बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वक्त हम पार्क सिटी लाहौर के एग्जेक्टिव ब्लॉक में मौजूद हैं। ये एक 5 मरला की साइट है। ग्रे स्ट्रक्चर क्लाइंट का पहले ही मुकम्मल था। क्लाइंट ने हमें यहाँ पर फिनिशिंग का प्रोजेक्ट दिया है। हम आने वाली वीडियोस में इस घर की फिनिशिंग के तमाम मराहिल से आपको आगाह करेंगे। किसी भी घर की फिनिशिंग के प्रोजेक्ट में सबसे पहला मरहला तारे डालने का होता है। क्लाइंट से किए गए कॉन्ट्रैक्ट के मुताबिक इस प्रोजेक्ट में हम जीएम की तार इस्तेमाल कर रहे हैं। हमारे टीम मेंबर्स ने गाड़ी से तारें निकाल कर घर के अंदर शिफ्ट की। घर के अंदर जो पॉइंट्स क्लाइंट ने ग्रे स्ट्रक्चर में चेंज करवाने थे उसने हमें पहले ही ड्राइंग दे दी थी और हमारे टीम मेंबर्स ने उसके मुताबिक पाइपिंग को चेंज करना शुरू कर दिया था। थोड़ा सा सिविल वर्क भी घर में करने वाला रह गया था जो के साथ साथ जारी है। इस घर में कुछ सीलिंग हो चुकी है और कुछ कमरों में सीलिंग अभी होनी बकाया है जिसको हमारी टीम मुकम्मल करेगी।